सो हे गाइस, स्वागत है आप लोग का हमारे चैनल अनबॉक्सिंग एवरीथिंग्स पे। तो गाइस, बहुत सारे लोग डिमांड कर रहे थे जो आप लोग बोट स्टोन 250 और बोट स्टोन ग्रेनेड का दोनों का कंपैरिजन वीडियो लाओ। तो हम लोगों ने भी सोचा, क्योंकि बोट का ऐसा कोई प्रोडक्ट नहीं जो हम लोगों ने अनबॉक्स ना किया हो स्पीकर के मामले में खासकर और हेडसेट के मामले में। तो हम लोगों ने सोचा बोट के मैक्सिमम प्रोडक्ट हम अनबॉक्स करते हैं, तो चलिए इसके कंपैरिजन वीडियो क्यों न लाया जाए। तो अगर आप लोगों ने इसके अनबॉक्सिंग वीडियो नहीं देखी ग्रेनेड की और इस 250 की, तो आपको आई बटन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप कंपैरिजन वीडियो भी देख सकते हो और अनबॉक्सिंग वीडियो भी देख सकते हो। आपको इसकी कंपैरिजन वीडियो भी मिल जाएगी रग्बी के साथ और इसकी भी मिल जाएगी इसके साथ, ग्रेनेड के साथ तो आप देख ही रहे हो अभी। और फिर इसकी 2-3 कंपैरिजन वीडियो मैंने निकाली है, जो कौन सा बेस्ट है रग्बी में और रग्बी प्लस वाली भी वीडियो, वो सब आप वहाँ से जाकर चेकआउट कर सकते हो। वहाँ पे आपको आई बटन में सारी वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो चलिए आज हम बात करेंगे जो दोनों स्पीकर्स में सबसे बेस्ट स्पीकर कौन सा है, कौन सा आपको परचेज करना चाहिए, क्योंकि दोनों ही अपने अपने प्राइस पे दोनों भी सेम है। क्योंकि 999 का ये भी मिल जाएगा आपको, 999 का ये भी मिल जाएगा। दोनों सिमिलर प्राइस के स्पीकर हैं सेल के टाइम पे, इसीलिए मैं आपको आज बता रहा हूँ इस वीडियो में। तो बात करें सबसे पहले जो कौन सा कैसा स्पीकर है, तो चलिए एक एक करके हम दोनों स्पीकर पे बात करेंगे। तो फर्स्टली हम आते हैं अपने 250 पे। तो फर्स्टली जो लोग जब स्पीकर को हाथ में लेते हैं तो सबसे पहले उनके दिमाग में चलता है डिज़ाइन एंड बिल्ड क्वालिटी। तो बात करें अगर डिज़ाइन की, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, ऊपर का फिनिश पूरा आपको मिलेगा प्लास्टिक का। सामने के जो ग्रिल्स हैं वो पूरा मेटेलिक वाले हैं, जैसा कि आप देख सकते हो सामने से, आपको वीडियो में पता भी चल रहा होगा मेटेलिक ग्रिल है। ऊपर से बोट का वाइट में लोगो दिया गया है, जो कि थोड़ा ऑसम लग रहा है, दिखने में भी अच्छी खासी लग रही है। सामने में आपको बटन्स मिल जाएंगे, वो भी पूरा रबर पे, देख सकते हो आप, सारा रबर फिनिश है। उसके बाद बात करें इसके प्लगइन की, तो यहाँ भी आपको रबर से ढका हुआ मिल जाएगा, क्योंकि ये जितने वाटरप्रूफ स्पीकर्स आते हैं वो सब कुछ ढक के देते हैं, जिससे ये वाटरप्रूफ रहें और ये टाइटली पैक्ड होते हैं। देखो यहाँ पे है। उसके बाद साइड में भी आपको स्ट्रैप मिल जाएगा, जब आप किसी को रख दोगे तो उसका ध्यान से हिले ना, इसलिए मिल जाएगा आपको स्टैंड टाइप 2। ये भी रबर के ही हैं। और बात करें इधर प्लास्टिक बॉडी है, पीछे ग्रिल के लिए जो बेस रेडिएटर दिया हुआ है, इधर से भी पूरा प्लास्टिक बॉडी है ये। उसके बाद आप बात करते हैं ग्रेनेड की बिल्ड क्वालिटी की। तो बिल्ड क्वालिटी की अगर बात करें तो मुझे ग्रेनेड की बहुत अच्छी लगी, क्योंकि फर्स्ट लेयर जो इस पर दिया गया है यही बहुत ऑसम लग रहा है। मतलब इसकी क्वालिटी में कौन से फैब्रिक मटेरियल पूरा यूज़ किया गया है इसमें, और बहुत ही ऑसम लग रहा है। आप कहीं से भी हाथ लगाओगे बहुत मस्त फील होगा आपको, और ग्रिपिंग तो बहुत ज़्यादा ही मिल जाता है। मतलब एक असली ग्रेनेड वाला फील देगा आपको जब आप इसको हैंड में लोगे तो ये बात अच्छी है। जैसे इसके बटन्स रबर पे दिए हुए, वैसे ही इसके बटन पूरे आप देख सकते हो ऊपर से उभर के आ रहे हैं, जो कि एक फैब्रिक पे पूरे चढ़ाए गए हैं बटन्स को, जो कि बहुत ही अच्छा लग रहा है दिखने में। और जब आप प्रेस करते हो तो एक सेटिस्फाइंग फीलिंग देगा आपको बटन्स को जब प्रेस करोगे तो। और यहाँ सब कुछ नट से टाइट किया गया है, डिज़ाइन बिल्कुल एक ग्रेनेड की तरह ही है, कहीं पे भी रख दो। ग्रिप की बात कर रहे थे, मैंने इस पर बोला था आपको कहीं भी रख सकते हो, वैसे इसमें स्टैंड करके रख सकते हो। नीचे में ग्रिप पूरा मिल जाता है आपको रबर वाला, क्योंकि वाटरप्रूफ ये भी है। तो नीचे से आप देख सकते हो सारे पोर्ट्स इसके अंदर मिल जाएंगे, और इसको फिर आराम से आप ढक सकते हो। तो ग्रेनेड भी बहुत ही अच्छा है, मतलब अपने डिज़ाइन में। अब हम दूसरी बात करें, बिल्ड के बाद आता है जो कनेक्टिविटी की, जो कौन सा कैसे है, इसमें क्या है नहीं है। तो बात करें तो सबसे पहले तो गाइस, बोट स्टोन ग्रेनेड जो है वो ब्लूटूथ वर्जन 4.2 पे वर्क करता है, और ये हमारा जो ये है स्टोन 250 वो ब्लूटूथ वर्जन 5.0 पे वर्क करता है, जो कि अभी का सबसे लेटेस्ट वर्जन है। तो कनेक्टिविटी रैपिडली इसमें फास्ट करता है, और तुरंत इसमें आपको कनेक्ट हो जाएगा फ़ोन से, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। और आपको ये पता है पुराना ब्लूटूथ वर्जन है, क्योंकि ये थोड़ा पुराना मॉडल है, इसलिए पुराना ब्लूटूथ वर्जन होने के कारण ये थोड़ा स्लो मतलब कनेक्ट होता है फ़ोन के साथ। बट ये भी चलेगा आपको, ऐसा नहीं जो बहुत स्लो होता है। आपके फ़ोन का मतलब ये स्पीड के ऊपर डिपेंड करता है। ये भी 1-2 सेकेंड का माइनर सा फासला है और कोई बड़ी बात नहीं है। उसके बाद बात करें इसकी दूसरी, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं जो इसके आपको जो पोर्ट्स हैं इसमें आपको क्या क्या मिलते हैं। तो सबसे पहले आप पोर्ट्स की बात करें, यहाँ पे ऑक्स का एक पोर्ट मिल जाता है आपको, उसका मेमोरी कार्ड के लिए एक अलग सा स्लॉट मिल जाता है। और बड़ी बात ये है इसमें जो ये टाइप सी को सपोर्ट करता है चार्जिंग को, जो कि एक बहुत बड़ी इसकी एक हाईलाइट फीचर निकल के आ जाती है। जो आपको एक टाइप सी पोर्ट मिलता है, ये आजकल के डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि टाइप सी हम लोग यूज़ ही करते हैं, फ़ोन भी चार्ज करते हैं टाइप सी से। फिर आप उसी केबल से आराम से लगा सकते हो लैपटॉप में और खुद चार्ज कर सकते हो स्पीकर को, या डायरेक्ट प्लग इन कर सकते हो। और इसमें जो है यहाँ पे आप देख सकते हो, तो इसमें ऑक्स केबल सेम इसके ही तरह मिल जाता है, माइक्रो एसटीडी सेम इसके तरह आप लगा सकते हो। लेकिन इसमें जो गाइस चार्जिंग पोर्ट यूज़ किया गया वो माइक्रो यूएसबी यूज़ किया गया, जो पुराना वाला पोर्ट आता था हमारे सारे एक्सेसरीज़ में, वही पोर्ट इसमें यूज़ किया गया, क्योंकि तब तक टाइप सी का उतना चलन नहीं था मार्केट में, इसीलिए। तो ये मैं बात मान सकता हूँ, क्योंकि अगर ये भी लेटेस्ट लॉन्च हुआ होता तब तो कोई बात ही नहीं होती। उसके बाद बात करें दोनों की चार्जिंग की, जो कैसा क्या चार्ज होता है, कितना टाइम लेता है। चार्जिंग टाइम की बात करें गाइस, तो ये जो ग्रेनेड है हमारा, ये चार्जिंग टाइम 3 आवर्स लेता है 0 to 100 होने में, क्योंकि मैंने इसे बहुत दिन से यूज़ किया तो मुझे इतना बात पता है ग्रेनेड के बारे में, और मैंने इसे थोड़ा कम यूज़ किया, इसलिए मैं आपको बता सकता हूँ इसका चार्जिंग टाइम जो बॉक्स पे लिखा हुआ है 1 to 2 आवर, मैक्सिमम 2 आवर आपको ये लेगा 0 to 100 होने में। तो मैं मानता हूँ 2 आवर ना ले, 2.5 आवर भी ले तो सही है, मतलब 2 आवर में हो जाना चाहिए ये स्पीकर पूरा फुल चार्ज।
डिटेलिंग वीडियो में मैं आपको सारी कुछ डिटेल्स दे दूंगा। उसके बाद ये चार्जिंग टाइम इतने में हो जाएगा आपको 2 आवर्स में, और ये मानिए 3 आवर्स में, तो चार्जिंग टाइम इसका थोड़ा कम है। और बैटरी एमएच भी कम है, इस कारण भी इसके चार्जिंग कम है, क्योंकि इसमें जो बैटरी यूज़ की गई है वो यूज़ की गई है 800 mAh, क्योंकि आपको 5 आवर्स की बैटरी देगी RGB के साथ। और जो मेंशन किया गया है बॉक्स में, मैं वो डिटेल्स बता रहा हूँ आपको। RGB के साथ आपको 5 आवर्स मिलेगा, और विदाउट RGB अगर आप चलाते हो स्पीकर को तो 7 आवर्स की एक हाई बैटरी लाइफ आपको मिलेगी इस स्पीकर के साथ, जो कि बॉक्स में लिखा हुआ था। और जब मैंने इसे यूज़ किया, और मैंने जब 2-3 दिन इसे यूज़ किया, तो मैंने ये देखा जो हाँ, अगर आप RGB चलाते हो तो 3 आवर्स बहुत ज़्यादा हो गए बैटरी लाइफ के लिए, क्योंकि 70% वॉल्यूम के साथ। और अगर आप RGB को जला के यूज़ करोगे तो 3 आवर्स तो बहुत ज़्यादा होते ही हैं। और अगर विदाउट RGB यूज़ करोगे तो आराम से 4.5 आवर्स चलते हैं, ये कोई भी दिक्कत नहीं है। और रिव्यू वीडियो में मैंने सब कुछ क्लियर कर दिया, तो आप वो भी देख सकते हो। उसके बाद बात करें इसके बैटरी लाइफ के बारे में, तो इसमें 1200 mAh की एक बहुत इमर्सिव बैटरी लगाई गई है, जो कि बहुत ज़्यादा होता है। और उन्होंने मेंशन किया गया है जो 7 आवर्स की बैटरी लाइफ आपको मिलेगी स्टोन ग्रेनाइट के साथ। बट जब आप यूज़ करते हो तो आपको आराम से 5 आवर्स की बैटरी लाइफ मिलेगी। 4 और 5 आवर्स की बैटरी लाइफ आपको मिलते रहेगी स्पीकर के साथ। डिपेंड करता है आपके वॉल्यूम पे, आप कितने वॉल्यूम पे सुनते हो। अगर आप हाई वॉल्यूम पे सुनते हो तो 4 आवर्स भी बहुत हो गए। मैंने जब इसे यूज़ किया तो लगभग 80% वॉल्यूम पे चल रहा था, और 5 आवर्स मुझे बैटरी लाइफ मिले हैं, तो बहुत ही अच्छी बात है इसकी, क्योंकि 5 आवर्स बैटरी लाइफ स्पीकर पे बहुत ज़्यादा होता है। क्योंकि 5 आवर्स तक कोई गाना सुन ही नहीं पाता। कितने भी प्लेलिस्ट होंगे, 1 घंटे 2 घंटे की प्लेलिस्ट होती है, तो आप 2 घंटे तक म्यूजिक तो सुन नहीं सकते हो। बहुत ज़्यादा पार्टी चल रहा है कहीं पे 2 घंटे, तो पार्टी स्पीकर तो ये है नहीं, सिंगल रूम के लिए स्पीकर है, तो वैसा तो पागल वाला बात हो गया। कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं ये? तो चलिए बात करते हैं हम दोनों के स्टार्टिंग साउंड्स की, जो कैसा है एंट्री साउंड दोनों स्पीकर का। तो चलिए हम दोनों को बारी बारी करके ऑन करेंगे और फिर ऑफ करेंगे, तो आप दोनों का एंट्री साउंड सुन सकते हो, जो एंट्री साउंड कैसा है। Power on. You've plugged into Nirvana. Your device is ready to pair. Adios, amigo. Powering off. Bluetooth mode. तो गाइस आप लोगों ने दोनों के स्टार्टिंग साउंड सुन ही लिया होगा। मेरे हिसाब से तो बोट स्टोन 250 का साउंड बहुत ही ऑसम है, क्योंकि जो बोट का जो पुराना वाला ग्रेनेड है उसमें सेम पुराना वाला घिसा पीटा डायलॉग लगा दिया गया है बोट वालों ने। तुम एक नंबर का चूतिया हो, जो सारे स्पीकर के साथ मैक्सिममली आते थे। बट ये हमारा जो प्यारा सा नया वाला है 250 जो RGB के साथ आता है, उसमें उन्होंने कुछ एडवांस सा साउंड दिया है, जो कि बहुत ही प्यारा सा साउंड है। जैसे अगर आप कोई भी बाइक को ऑन करोगे, जैसे अगर मानो, तो नहीं साउंड आता है बहुत ही प्यारा सा, वैसा ही एंट्री साउंड है। मुझे बहुत ही अच्छा लगा इसका एंट्री साउंड। और जब आप इसको पेयर भी करते हो तो बहुत ही प्यारा सा पेयरिंग का साउंड आता है, जो कि आपको बहुत ही मतलब अच्छा फील होगा, लगेगा जो हाँ कोई कॉस्टली सा स्पीकर मैंने परचेज़ किया है। तो चलिए उसके बाद बात करते हैं हम दोनों के साउंड क्वालिटी की, क्योंकि सबसे मेनली जो है वो है साउंड और बेस। तो दोनों यही वीडियो का मेन मकसद ही है, जो आपको इस दोनों में से साउंड और बेस किस में सबसे ज़्यादा है और कौन सा स्पीकर सबसे बेस्ट है। तो चलिए दोनों का सबसे पहले हम साउंड टेस्ट करेंगे, दोनों ही स्पीकर का। तो सबसे पहले हम ग्रेनेड का टेस्ट करेंगे, उसके बाद इस 250 का टेस्ट करेंगे। तो चलिए दोनों के साउंड टेस्ट पे चलते हैं। I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head. Let me escape from this love, cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you. I'm not above it. I'm in myself. I'm not above
स्पीकर की साउंड टेस्ट हमने कर ली, लेकिन पुराने होने के बावजूद भी हमारा जो ग्रेनेड है उसमें बेस तो कुछ कहना ही नहीं, क्योंकि आपको पता होगा ग्रेनेड का बेस तो बहुत ही ऑसम है फर्स्ट से ही जब वो रिलीज हुआ था। लेकिन इसके वोकल्स में थोड़ा प्रॉब्लम है, क्योंकि ये जो साउंड आता है अब इसका थोड़ा मडी साउंड आता है, क्योंकि पुराना हो गया है मॉडल, इसीलिए हमारा जो ग्रेनेड है गाइस वो इस साउंड टेस्ट में बेस के मामले में बहुत ही आगे है, क्योंकि आपको पता होगा बेस बहुत ही अच्छा है ग्रेनेड का। लेकिन हमारा 250 जो है स्टोन, ये जो है इसमें बेस कम है, बट गाइस इसका साउंड बिल्कुल क्रिस्टल एंड क्लियर है और आपके वोकल्स बिल्कुल क्लियर सुनाई देंगे। बट इसका जो वोकल्स है वो थोड़ा मडी हो जाता है, आपको क्लियरली उतने नहीं होंगे जितने 250 में होंगे। तो यही 250 का एक बहुत ही मतलब मुझे बेस के मामले में पीछे है, वरना साउंड के मामले में यही जीतेगा, क्योंकि साउंड आपको क्रिस्टल क्लियर सुनने से मतलब है। बेस तो थोड़ा कम भी चलेगा, क्योंकि कोई हमेशा बेस वाला सॉन्ग प्ले नहीं करता। बहुत लोग को मन करता है जो क्लासिक सॉन्ग सुने थोड़ा डीम वॉल्यूम में, थोड़ा कोई मूवी ही प्ले करता है तो उसमें अगर आप गन चला रहे हो तो आपको साउंड आना चाहिए क्रिस्टल क्लियर। बेस तो मैं समझ रहा हूँ, बेस इससे मेरे हिसाब से 250 का बेस जो है वो 20% कम है ग्रेनेड, तो इस हिसाब से सही है मतलब, क्योंकि जब भी आप इसके RGB पे फोकस करते हो तो आपको मतलब सब भूल जाते हो, क्योंकि जब भी इसका RGB जलता है गाइस तो आपको भी पता होगा जो RGB वाले जितने भी स्पीकर होते हैं वो बहुत ही दिखने में अच्छे लगते हैं, और आप भी जब कैमरा पे देख रहे होगे RGB जलते हो तो आपको बहुत ही प्यारा लग रहा होगा। तो वही है एक खासियत इस स्पीकर का जो कि बहुत ही मेन है। और दूसरी बड़ी बात यह है जो ये IPX7 के साथ आता है तो वाटर रेसिस्टेंट ज़्यादा हो जाता है, ये IPX6 है तो ये कम है, कभी भी आप बारिश में यूज़ कर सकते हो, कभी भी आप इसको भी यूज़ कर सकते हो, बहुत ही कम का डिफरेंस है। बस IPX7 मतलब लेटेस्ट वाला तो है, इसमें जितने भी सारे लेटेस्ट फीचर हैं वो हमारे 250 में ही डाला हुआ है, जैसे ब्लूटूथ वर्जन भी 5.0 है इसमें। बेस ही के लिए ये स्पीकर बना ही था मेरे हिसाब से, क्योंकि नाम ही आप समझ सकते हो ग्रेनेड, तो ग्रेनेड तो भाई बेस होगा ही, लेकिन इसमें बेस कम है, बाकी सब कुछ बहुत ही अच्छी है, साउंड क्वालिटी की बहुत ही अच्छी है। उसके बाद सबसे जो बड़ी बात है इसमें जो मुझे ये लगी, जो इसका जो माइक का क्वालिटी है गाइस ये ग्रेनेड से बहुत ही अच्छा है। मैंने ग्रेनेड का भी माइक यूज़ किया हुआ है, इसमें उतना थोड़ा मैं ये नहीं बोलूँगा बेकार है, मतलब अच्छी है, ये भी माइक बहुत ही अच्छी है अपने टाइम के हिसाब से, बट ये लेटेस्ट वाला है तो इसमें लेटेस्ट माइक दिया गया, तो इसकी साउंड की माइक की क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी है। तो अब आते हैं हमारे लास्ट मोमेंट पे जिसका आप लोगों का इंतजार होगा, जो मेरे हिसाब से आप लोगों को परचेज कौन सा स्पीकर करना चाहिए इस दोनों में। तो गाइस दोनों ही सेम लेवल के स्पीकर हैं, पता होगा बहुत लोग RGB लवर हैं, क्योंकि नए जनरेशन का जितने भी बच्चे होंगे या जो भी होंगे उन लोगों को ये लाइटिंग बहुत ज़्यादा लुभा रहा होगा, क्योंकि ये आप कभी भी चेंज कर सकते हो, जितने भी लाइटिंग है वो सब जला सकते हो, ऑफ कर सकते हो, चेंजेबल मोडेड हैं, तो ये बहुत ही प्यारा लगता है। जब ये लाइट जलता है तो आपको बहुत ही सेटिस्फैक्शन वाली फीलिंग आएगी, आप अंधेरा में कभी भी स्पीकर बजा रहे हो, पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, IAS बनो और देश को संभालो, तो कोई सॉन्ग बज रहा है, कोई रोमांटिक सॉन्ग बज रहा है तो उसमें आपको अच्छा फील होगा जब ये लाइट जलेगा। तो मेरे हिसाब से अगर आप बात करो अनबॉक्सिंग एवरीथिंग्स के चैनल के हिसाब से, तो दिस इज़ द बेस्ट ऑन स्पीकर आप परचेज करो 2021 में, अगर आप 999 में अगर आपको मिल रहा है, मतलब 999 में ये स्पीकर बहुत ही बेस्ट है अपने जगह पे, और मुझे लगता है अपने कंपटीटर के लिए भी ये बहुत ही बेस्ट होगा, क्योंकि इस प्राइस रेंज में इसको कम्पीट करने वाला अभी तक स्पीकर मुझे नहीं लगता मार्केट में है, लेकिन अब आ ही जाएंगे, क्योंकि मेवी भी है, बहुत सारे ब्रांड हैं जो अब ऊपर आ रहे हैं, तो वो सब भी बनाएंगे स्पीकर और इसके कम्पीट में आ जाएंगे। बट मेरे हिसाब से दिस इज़ द बेस्ट स्पीकर अगर आप दोनों में बात करो तो, क्योंकि अगर आपको बेस पसंद है तो मैं ये नहीं बोलूँगा जो ये घटिया है। अगर आप बेस लवर हो, अगर आपके पास पहले से ही ग्रेनेड है, अगर आप चाहते हो जो हाँ मैं ये स्पीकर लूँ तो बिल्कुल खरीद लो। अगर आपके पास ग्रेनेड नहीं, अगर आप सोच रहे हो जो कोई स्पीकर परचेज करो तो आप बिल्कुल इस पर जा सकते हो, क्योंकि इसमें सब कुछ लेटेस्ट मिलता है आपको। हाँ थोड़ी सी बेस की कमी है, तो छोटा सा एक कंक्लूजन पे बात कर लेते हैं जो दोनों में क्या क्या डिफरेंस है। तो सबसे पहले जो डिफरेंस मैंने आपको बताई थी, जो इसमें आपको Type-C मिल जाता है पोर्ट, इसमें Type-C नहीं मिलता, जो कि बहुत बड़ी डिफरेंस है। ब्लूटूथ न्यू वर्जन पे काम करता है, 5.0 पे हमारा वर्क करता है ये हमारा स्टोन 250, और ये पुराना वाला ग्रेनेड जो है वो हमारा 4.2 पे वर्क करता है, जो कि एक थोड़ी सी डिसअपॉइंटिंग वाली बात है। उसके बाद दूसरी बात करें तो हमारा जो ये है इसका बैटरी बैकअप थोड़ा सा कम है 250 का, और ग्रेनेड का बैटरी बैकअप थोड़ा सा ज़्यादा मिलता है हमें, जो कि एक अच्छी बात है। और दूसरी बात ये है जो इसकी सबसे बड़ी एडवांटेज और मेन एडवांटेज है, इसमें हमें RGB लाइटिंग का सपोर्ट मिलता है, जो कि सबसे सेटिस्फाइंग फीलिंग है, और इसमें हमारा RGB का सपोर्ट नहीं मिलता है। तो बहुत सारी बात है, जैसे कि वाटर रेसिस्टेंट की बात करूँ तो ये स्पीकर आगे निकल जाता है, ये स्पीकर पीछे रह जाता है वाटर रेसिस्टेंसी में, तो इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ, सजेस्ट भी करता हूँ ये स्पीकर आप परचेज करो, क्योंकि अगर आप बेस को अगर आप सेक्रीफाइस करते हो तो आपको बहुत सारे कुछ एक्स्ट्रा मिलेंगे आपको। तो इस हिसाब से मेरे हिसाब से आपको बोट स्टोन 250 बहुत ही औसम रहेगा इस प्राइस रेंज पे, जिस प्राइस रेंज पे हमें ये ऑफर करते हैं। वैसे हमेशा ये अमेजोन पे आपको 1200 में दिख जाएगा, बट छोटा मोटा सेल आएगा तो 999 में ये मिल जाता है हमेशा, तो आप वहाँ से जाके कंसिडर कर सकते हो। और हाँ, अगर किसी को मन नहीं है, वो बेस लवर है, अगर उनको RGB पसंद नहीं है, तो वो बिल्कुल बोट का जो हमारा ग्रेनेड है उसको प्रेफर करें, क्योंकि दोनों ही बेस्ट है अपने अपनी जगह पे। तो अगर आपको
दोनों में से किसी भी स्पीकर को परचेज़ करना है तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके परचेज़ कर सकते हो, हमारा भी कुछ सपोर्ट हो जाएगा। और हम 250 को कंपेयर करेंगे हमारे रग्बी के साथ और ग्रेनेड के साथ, दोनों में हम तीनों में बात करेंगे जो बेस्ट कौन सा है। तो उसके लिए वीडियो के लिए भी आप वेट कर सकते हो अगर आपको ख़रीदना है अगर 10 वाट के स्पीकर, क्योंकि रग्बी एक 10 वाट के स्पीकर है, उसमें हमारा ये कैसा काम करता है क्या है उसमें नहीं है, क्योंकि मैंने जो परचेज़ किया है रग्बी वो लेटेस्ट वाला वर्जन है, तो उसी पे बात करेंगे जो रग्बी में भी ऐसा क्या है, क्योंकि तीनों स्पीकर जो है वो 999 में ही मिलते हैं आपको सेल में, दोनों सिमिलर प्राइस के स्पीकर हैं तीनों, इसीलिए मैं उसका भी लाऊंगा कंपैरिजन वीडियो, वो वीडियो को भी आप देख सकते हो, उसके लिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। तो दोस्तों यही था हमारा कंपैरिजन वीडियो, आपको कैसा लगा ये वीडियो ज़रूर कमेंट में कीजिएगा, और गाइस कमेंट करना ना भूलें क्योंकि कमेंट से ही हमें मोटिवेशन मिलता है जो अगली वीडियो हम बनाएं, क्योंकि आप लोग जब एक कमेंट छोड़ते हो तो हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन फील होता है, जो अरे भाई मतलब मैंने ऐसा कुछ किया जो लोग कमेंट कर रहे हैं। तो प्लीज़ ज़रूर कमेंट करना ना भूलें हमारे चैनल पर। और गाइस अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को तो बिल्कुल सब्सक्राइब करिए, क्योंकि गाइस हमें सपोर्ट की अभी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि अभी हम ऐसे मोड पर हैं जो हमें सपोर्ट की आप लोगों की ही ज़रूरत है, और हम लोग आप लोग के लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं। तो प्लीज़ गाइस सपोर्ट जरूर कीजिए, सब्सक्राइब जरूर कीजिए चैनल को, और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा, और वीडियोज़ अगर अच्छी लगी तो बिल्कुल लाइक ज़रूर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।